जी हाँ दोस्तों, सर्दियों का मौसम चालू हो गया है। सर्दियों के मौसम में अक्सर जुकाम, बुखार और खाँसी की समस्या बहुत जल्दी आती है क्योंकि मौसम बदलता है। अगर आपको भी ये समस्या है तो आप ये नुस्खा अपनाइए। क्या करना है, 1 गिलास पानी लेना है, उसमें 4 काली मिर्च, आधा चम्मच अजवाइन, 4 तुलसी के पत्ते, लौंग और 1 तेज पत्ता अच्छे से डालकर उबाल लेना है। आधा गिलास जब पानी रह जाए उसको उतार के छान लेना है और आधा नींबू निचोड़ के उसको पी लेना है 1 दिन में 1 बार। ऐसा करने से आपको नज़ला, जुकाम, खाँसी, बुखार से छुटकारा मिल जाएगा। धन्यवाद।